बीजेपी उम्मीदवार के साथ क्या कर रहे हैं आप? वोटिंग वाले दिन दौड़ा रहे हैं आपके कार्यकर्ता, उनको मार पीट रहे हैं कुमारगंज में। आधा सच है, आधा सच। हाँ, पहले आपके माध्यम से सभी को बहुत बहुत नमस्कार है। ये बीजेपी के जो कार्यकर्ता है ना, इन्होंने वहां पे एक बूथ एजेंट को, गरीब युवा बूथ एजेंट को जो अपनी पार्टी के लिए शिद्दत से खड़ा था, उसको भगा भगा के मारा और सीएसएफ और इन लोग के सामने मारा, मारते मारते ले गए गांव में। और भाई जब आप मारेंगे तो उसका विपरीत रिएक्शन तो होगा ही। तो वहां की जनता भी देख रही है, हमारे बच्चे को मारा जरा, वो छोड़ेंगे। अब आपके बच्चे को कोई मारेगा और आप उसको छोड़ देंगे? इतने साधु भी तो आप है नहीं। और घसीटते हुए, मारते हुए नहीं, घसीटते हुए लेके गए।